बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ राइस पोटैटो स्नैक्स, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। ये मैंने 2 अदद मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिनको मैंने उबाल कर ग्रेट कर लिया है, ये देखिए। और ये 1 प्याली चावल हैं, बारीक चावल लिए हैं मैंने इनको ओवरनाइट भिगो दिया था। अब इनको हमने अच्छी तरह ग्राइंडर में डालकर एक अच्छा सा बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। तो मैं बना के दिखाती हूँ आपको। तो ये लीजिए, मैंने चावलों का ये देखिए गाढ़ा सा पेस्ट हमने तैयार कर लिया है, ये देखिए। अब हमने ये आलू में डालकर इनको अच्छी तरह मिक्स करना है। ये मेरे पास 1 कप चावल थे, मैंने उनको ये किया है। तो हम इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन उससे इतना ज़बरदस्त बढ़िया सा टेक्सचर नहीं आएगा। तो इससे बहुत अच्छे और फ्लफ़ी बनेंगे। और हमने ये देखिए इनको अच्छी तरह मिक्स करना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है और तमाम बैटर में इसमें शामिल कर देना है। ये देखिए हमने बहुत अच्छी तरह इसको मिक्स कर लिया है, बिल्कुल एक जान कर लिया है। और अब हम इसमें डालते हैं ड्राई मसाले। ये मेरे पास 1 चम्मच कुटी हुई मिर्चें हैं, मैंने टीस्पून के हिसाब से ली हैं, यानी कि जो छोटी चम्मच होती है चाय वाली वो। ये 1 टीस्पून कुटी हुई मिर्चें हैं और ये ½ टीस्पून पिसी हुई काली मिर्चें हैं। ये मेरे पास ऑरिगेनो है, अगर आपके पास है तो आप डालिए, अगर नहीं है तो कोई मसला नहीं है। और ये नमक है ½ टीस्पून, पिसा हुआ ज़ीरा है ½ टीस्पून, और ये गरम मसाला है ½ टीस्पून। तो मैं ये तमाम मसाले इसमें डालकर शामिल करती हूँ। और ये मेरे पास 1 अदद टमाटर है, मैं ये डाल रही हूँ। आपको इसमें जो भी सब्ज़ियाँ पसंद है आप अपने हिसाब से वो डाल सकते हैं। और ये हरा धनिया है, मैं ये डाल रही हूँ। अब इनको करेंगे अच्छी तरह मिक्स हाथों की मदद से। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बिल्कुल कुछ नया अगर आपको बनाने का मन हो तो आप ये ज़रूर बनाइएगा। बच्चों को तो बहुत पसंद आता है, इसीलिए मैं इसमें हरी मिर्चें शामिल नहीं कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ये देखिए, ये दिखने में इतना खूबसूरत है और खाने में भी ये बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। ये देखिए, ये हमने बहुत ही अच्छा सा मिक्स कर लिया है। चलें जी, अच्छा जी। तो ये देखिए कि हमारा ये मिक्स हो गया है बिल्कुल। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ, ये देखिए ½ टीस्पून मैं इसमें बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। इससे ये बहुत ही फ्लफ़ी बनेंगे और फूलेंगे अच्छी तरह। अब हम इनको मिक्स करना है। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप बेकिंग सोडा, मतलब जो आम नॉर्मल खाने का सोडा होता है, आप चुटकी भर बस वो भी डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डालना, बिल्कुल चुटकी भर ही डालना है। तो अब ये देखिए अच्छी तरह हो गया है ये मिक्स। तो अब हमने करना क्या है, अच्छी तरह हमने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर ये देखिए, ये मैंने खुद बनाई है कोन जुगाड़ लगा कर। अगर आपके पास कोन नहीं है, पाइपिंग बैग नहीं है तो मसला कोई नहीं है, आप एक कोई भी खाली थैली ले सकते हैं और इस तरह फोल्ड कीजिए और उस पर टेप लगाइए। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त आइडिया बन गया है। तो मैं इसके अंदर ये भरूँगी अपना तमाम बैटर। यहाँ पर ये कोन को मैंने गिलास में खड़ा किया है और अब हम चम्मच की मदद से अपना जो बैटर है इसके अंदर डालेंगे इस तरह से। ये देखिए, बहुत ही सिंपल है और ये बहुत ही आसानी से बन जाने वाले स्नैक्स हैं और बच्चों को तो बहुत ही पसंद है और खाने में भी लाजवाब लगते हैं। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। तो तब तक मैं ये भरती हूँ। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, कि लाइक कर लिया करें। वो सिंपल होता है, इसके कोई चार्जेस नहीं होते। तो ये देखिए कि मैंने तमाम बैटर अपने इसमें डाल दिया और हम कोन को यहाँ से बंद कर देंगे। और अब हमें जितने भी बड़े ये बनाने हैं उसके हिसाब से हम यहाँ से इसको कट करेंगे कैंची की मदद से। ये देखिए इस तरह से ये हमारे बनकर तैयार हो जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल तकरीबन हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालकर देखते हैं। हमने ये लेना है और एक कोई सीज़र या नाइफ़ कुछ भी ले लेना है, जितने बड़े हमको चाहिए। इस तरह से हमने इनको काट काट डालते जाना है और कट ऐसे लगाना है।
बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। उनको बनाने में भी बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए, बस इस तरह से हल्के हाथों से आप काटते जाइए। जो भी साइज़ आपको पसंद हो, जितना बड़ा आपको करना हो, आप ऐसे ही बना सकते हैं। अब हम इन्हें हल्के हाथों से चला लेंगे। ये देखिए, इतने ज़बरदस्त लग रहे हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा अपने बच्चों के लिए। बच्चे कुछ नया हो तो बहुत पसंद करते हैं और शौक़ से खा लेते हैं। ये देखिए, झटपट बिल्कुल तैयार हो गए और अब हम इन्हें निकालते हैं। हमारे कुरकुरे बिल्कुल तैयार हैं। ये देखिए, कलर देखिए कितना ज़बरदस्त है। ये बिल्कुल क्रिस्पी। ये देखिए, बनते भी बहुत आसानी से हैं। तो लीजिए, हमारे मज़ेदार राइस स्नैक्स बिल्कुल तैयार हैं। राइस पोटैटो, ये देखिए, सुपर क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार, यकीन करें। अच्छा, तो आप अपने हिसाब से इसमें कोई भी सब्ज़ियां ऐड कर सकते हैं, जैसे शिमला मिर्च हो, गाजर हो या बंद गोभी। तो मैंने ये बनाए हैं, इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास कुछ भी मौजूद नहीं है तो आप फिर भी ये स्नैक्स बना सकते हैं अपने बच्चों को, या अचानक मेहमान आ जाएं तो फटाफट आप ये बनाएं और खिलाएं और एंजॉय करें, और मेहमान भी खुश हो जाएं कि वाह क्या मज़ेदार चीज़ बनाई है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी ये आज की वीडियो तो बिल्कुल पसंद आई होगी, और आप लाइक शेयर ज़रूर करेंगे और सब्सक्राइब ज़रूर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।